तो अगर आपके पास भी अपाची 164V या 204V है तो ये वीडियो आपके लिए है, आप इसको ज़रूर देखें पूरा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गोविंद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है गोविंद मोटो वर्ल्ड। फ्रेंड्स, थोड़ा मैं आज बाहर आया हुआ था, तो जो बाहर की जो नॉइज़ है थोड़ा वो आपको इस वीडियो में आ सकती है, तो उसके लिए थोड़ा सॉरी आप लोगों से। एक्चुअली जैसे कि आप जानते हैं फ्रेंड्स, मेरे पास है अपाची 164V ब्लू कलर में। तो अभी मैंने कुछ नोटिस किया कि इसका जो इंजन है ना, उसमें टिक टिक का साउंड आ रहा है। तो मैंने आज सोचा कि चलो आज सर्विस सेंटर विज़िट करते हैं और इस साउंड को जो है वो ठीक कराते हैं। तो जो भी ये इशू है वो क्लोज़ कराते हैं और फिर देखते हैं कि ये साउंड ठीक होने के बाद हमारे बाइक के इंजन की आवाज़ कैसी होती है। तो मैं ऐसे ब्लॉग्स वगैरह बनाता रहता हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको भी ऐसी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ चैनल के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो अब मैं बाहर ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मेरा बाइक है उसमें से कैसी आवाज़ आ रही है टिक टिक की। और अभी मैं जाऊँगा यहाँ से सीधे सर्विस सेंटर, TVS का ऑथोराइज सर्विस सेंटर है, मैं वहाँ पे जाऊँगा। अब पता नहीं वहाँ पे वो लोग शूट करने देंगे या नहीं, बट मैं ट्राई करूँगा कि थोड़ी बहुत उनसे परमिशन लेके शूट कर पाऊँ वीडियो, जो भी वो कुछ काम करेंगे वीडियो में या सॉरी इंजन में या बाइक में, तो मैं कोशिश करूँगा उसकी वीडियो बनाने की। तो अभी तो फ़िलहाल मैं आपको बाइक की साउंड सुनाता हूँ कि कैसी साउंड आ रही है। चलिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बाइक है, मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। आप यहाँ नीचे देख सकते हैं, आपको कट कट की साउंड आ रही है। तो सुना आप लोगों ने दोस्तों, ये जो साउंड थी ये काफ़ी दिनों से मैं ऑब्ज़र्व कर रहा था कि मेरी बाइक में आ रही है। एक्चुअली मैंने एक सर्विस करवाई थी और उसके बाद से ये साउंड आना शुरू हो गया। और अभी मेरी बाइक जो है अप्रोक्स 7,500 किलोमीटर यानी 7,500 किलोमीटर ओनली चली है। और ये बाइक को अप्रोक्स 1.5 साल के करीब हो गया है बाइक लिए हुए। और इसकी जो वारंटी है, पता नहीं अभी ये विद इन वारंटी है भी या नहीं, कि सर्विस सेंटर वाले मानेंगे भी कि नहीं, या फिर इसकी जो वारंटी है वो मेरे को एक्सटेंड करानी पड़ेगी। इसके लिए पता नहीं वो कुछ चार्ज लेंगे या फिर फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। तो आई विल डिस्कस विद देम एंड लेट यू नो। सो अभी सीधे चलते हैं सर्विस सेंटर और इस चीज़ को उनसे डिस्कस करते हैं और देखते हैं उनका क्या रिप्लाई आता है। जो भी होगा मैं वीडियो के एंड में आपसे मिलता हूँ इसकी सर्विस करवाने के बाद। सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो अभी मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मैंने आपको बताया था, मेरी बाइक में इंजन में किट किट की कुछ आवाज़ें आ रही थी और मैं अभी सर्विस सेंटर गया था। और सर्विस सेंटर जाने के बाद मैंने वहाँ पे भी वीडियो शूट करने के लिए उनसे परमिशन मांगी थी, बट उन्होंने डिनाई कर दिया कि यहाँ पे हम शूट अभी नहीं करने दे सकते। बट जो उन्होंने किया वो मैंने उनसे पूछा भी था, उनके मैकेनिक से, और वहाँ पे सुपरवाइज़र थे, उनसे भी मेरी डिस्कशन हुई थी। तो उन्होंने मैंने पूछा था कि क्या एक्चुअली डिफेक्ट था इसमें या इशू था इस बाइक में। तो एक बार पहले मैं आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ कि साउंड कैसी आ रही है बाइक की सर्विस होने के बाद, और फिर आपको इसके बारे में जो भी मेरे ओपिनियन है या रिव्यू है वो मैं आपको दूंगा। ठीक है, तो आप पहले साउंड सुनो। तो ये थी इसकी साउंड। तो आपने देख लिया होगा, अभी साउंड काफ़ी अच्छी है और कोई जो इंजन की आवाज़ थी किट किट की वो अभी इसमें बिल्कुल भी नहीं सुनाई दे रही है, या बिल्कुल भी नहीं अभी आ रही है। तो अब कह सकते हैं कि इसमें की जो सर्विस सेंटर पे इस पर काम हुआ है वो काफ़ी अच्छा हुआ है और अब मैं पूरा सेटिस्फाई हूँ उनके काम से। अप्रोक्स इसका जो बिल है वो अप्रोक्स 2,000 रुपये का आया था। मैं वो बिल भी आपको यहाँ साइड में दिखा दूँगा, आपको मिल जाएगा। वीडियो पॉज करके आप चेक कर सकते हो उसको भी। तो मेरा जो ओपिनियन है या आप लोगों के लिए रिव्यू है वो आप एक बार इसको नोटिस ज़रूर कर लो, इसको पूरा ज़रूर सुनो, कि हो सकता है आपको भी ऐसी इश्यूज़ या ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाए इन फ्यूचर।
तो अगर आपके पास भी अपाची 160 4V या 200 4V है तो ये वीडियो आपके लिए है, आप इसको ज़रूर देखें पूरा। तो दोस्तों एक्चुअली हुआ क्या था कि ये जो गाड़ी थी मैंने इसको बाहर मैकेनिक के पास वॉश के लिए लेके गया था। तो वॉश करते हुए फिर मेरे को लगा कि जो इसके गियर हैं वो थोड़े हार्ड पड़ रहे थे, हार्ड मतलब डालने में हार्ड लग रहे थे मेरे को, थोड़े स्मूथी नहीं थे। तो इसलिए फिर मैंने इसमें सोचा कि इंजन ऑयल डलवाते हैं। तो मैंने मैकेनिक से पूछा कि भैया जो गाड़ी है उसके गियर थोड़े हार्ड हैं तो इंजन ऑयल या सर्विस बताओ कर दो आप। तो उसने मेरे को सजेस्ट किया कि आप सर्विस करा लो। तो सर्विस में हम सब कुछ गियर वगैरह क्लच वगैरह जो है सब में ग्रीसिंग कर देंगे और ऑयलिंग कर देंगे और उसके बाद आपकी गाड़ी स्मूथ हो जाएगी। तो मेरे को आइडिया थोड़ा ठीक लगा उनका, तो मैंने कहा ठीक है आप कर दो। तो मैं आपको बताऊं तो उसने जो इसमें इंजन ऑयल डाला ना वो मोट्यूल का डाला था, और जो उसकी कैपेसिटी है ना इस गाड़ी के लायक नहीं थी। तो जैसे ही उसने इंजन ऑयल डाल के सर्विस करके ऑयलिंग करके ग्रीसिंग करके मेरे को गाड़ी वापस की, मैंने गाड़ी स्टार्ट की तो गाड़ी में आवाज़ आनी शुरू हो गई। और उस टाइम पे मेरे को बिल्कुल भी आइडिया नहीं था ये क्यों हुआ है। तो फिर मैं गाड़ी जो है अपनी मैंने उसको प्रॉब्लम बताई कि भैया ये गाड़ी में आवाज़ आ रही है, जब मैं गाड़ी लेके आया था आपके पास ये आवाज़ इसमें बिल्कुल नहीं थी, लेकिन अभी गाड़ी में आवाज़ आ रही है, तो ये क्यों इशू हो रहा है मेरे साथ। तो मैंने उनको ये चीज़ पूछी तो उसने कहा कि नहीं अभी गाड़ी की सर्विस हुई है, अभी आवाज़ आ रही है, बाद में नहीं आएगी। फिर मैं आपको दिखाता हूँ गाड़ी में। फिर मैंने जो इसमें यहाँ पे टैपेट में उसने यहाँ से खोल के इसके जो वॉल्व होती हैं, 4 वॉल्व होती हैं इसके अंदर, यहाँ पे उसने वॉल्व भी सेट करी लेकिन उससे सेट नहीं हुई। तो जब उससे सेट नहीं हुई तो उसके बाद फिर उसने मेरे को बोला कि सर आप गाड़ी ऐसी चला लो या फिर आप सर्विस सेंटर में दिखा लो। तो मैंने उसको बोला कि भाई तुमने गाड़ी बेकार कर दी है मेरी, अब मैं आपके पास नहीं आऊँगा। तो फिर मैं सर्विस सेंटर गया, सर्विस सेंटर वालों को गाड़ी दिखाई, उन्होंने मेरी सर्विस हिस्ट्री निकाली और सर्विस हिस्ट्री से पता चला कि मेरी जो गाड़ी है वो वारंटी में है। वारंटी में गाड़ी होती है अगर आपकी गाड़ी 50,000 किलोमीटर के अंडर में है, 50,000 किलोमीटर आपकी गाड़ी ने क्रॉस नहीं किए हैं तो आपकी गाड़ी वारंटी में होगी, और आपकी गाड़ी ने 5 ईयर कंप्लीट नहीं किए हैं आफ्टर परचेज डेट। ठीक है, तो अगर 5 ईयर भी कंप्लीट नहीं हुए और 50,000 किलोमीटर भी कंप्लीट नहीं हुए हैं तो आपकी गाड़ी विद इन वारंटी ठीक होगी। तो फिर मैंने मैकेनिक से पूछा कि भैया अगर वारंटी में नहीं होती है गाड़ी तो इसमें कितना खर्चा होगा। तो उसने मेरे को बताया कि अप्रोक्स 12,000 रुपये का खर्चा विदाउट वारंटी इसमें आता है। तो आप गैस कर सकते हो अगर मेरी गाड़ी वारंटी में नहीं होती तो इंजन की जो टैपेट हैं वो उसने पूरे चेंज किए हैं, तो उसको पूरा चेंज करने का जो खर्चा है वो 12,000 रुपये का है। तो अब आप इमेजिन कर सकते हो कि जो गाड़ी है वारंटी में होने से मेरा कितना प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पे मेरा बिल सिर्फ 2,000 रुपये का है, उसमें भी पूरी सर्विस जो है 1,400-1,500 रुपये की वो इंक्लूडेड है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपकी गाड़ी वारंटी में है तो आप 50,000 किलोमीटर तक सर्विस सेंटर से ही सर्विस कराएं, किसी अनऑथराइज डीलर के पास या अनऑथराइज मैकेनिक के पास ना जाए, सर्विस सेंटर पे ही जाए, क्योंकि वहाँ पे आपकी गाड़ी के किलोमीटर जो है ना वो रिकॉर्ड किए जाते हैं। हर सर्विस पे आपके किलोमीटर की एंट्री की जाती है। फिर आप चाहे 5 साल बाद 10 साल बाद उस सर्विस हिस्ट्री को ना उस ऑथराइज सर्विस सेंटर से निकलवा सकते हैं, या आप अपनी गाड़ी जब बेचते हैं ना तो आप उस सर्विस सेंटर की वो हिस्ट्री ले जाके उस सेलर को या जो बायर है जो खरीद रहा है आपकी गाड़ी उसको दे सकते हैं, उसको दिखा सकते हैं कि देखिए मैंने जो है सारी सर्विस जो है वो सर्विस सेंटर से करवाई है और इस गाड़ी में कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप बाहर से सर्विस कराते हैं तो आपकी गाड़ी की वारंटी एकदम ख़त्म हो जाएगी। तो प्लीज़ यार ये काम बिल्कुल ना करें, ठीक है। तो होपफुली गाइस आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना। और अगर आपको कुछ क्वेरीज हैं अपाची 4V या 2V से रिलेटेड तो वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं ट्राई करूँगा उनको भी सर्विस सेंटर वालों से डिस्कस करके आपको बताऊँ या उनको रिजोल्व करने की। ठीक है, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।